बनाए हम बाकी कट गया कट गया। रुको जो अब था टूल माइंड पाथ नहीं में से जाके चलो मत ग्रुप करना सिलेक्ट करना है, मेक तो 2 तुम पॉइंट। बना देता माइंड चलो मत करना पहला पॉइंट, कहाँ रे दूसरा पॉइंट। अब इंटर दाब के ग्रुप स्पिंडल स्पीड 1000 हो गया। टूल सेलेक्ट कर लिए, स्पिंडल स्पीड में डाल फिनिश स्पीड में डाल स्पीड पूरा स्पिंडल सॉरी स्पिंडल स्पीड 1000 हो गया। अब इसको ओके करते हैं, ग्रो हो गया हो गया ग्रुप हो गया। आज 3D सिखाएंगे ना। अब टूल पाथ में जाके फिर हाँ क्या करना है, थ्रेडिंग काटना है, आज स्पिंडल स्पीड हो गया सच्ची हो गया। सिलेक्ट न्यू पॉइंट, सब कर लिए लेकिन पूछिए ना 4 को से पूछ लीजिए।